गुड आफ्टरनून गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। और मैं आज आपको जो है इसका बताऊंगा, क्योंकि मैंने कंप्लीट कर लिए हैं अपनी नई टियागो के साथ 2600 किलोमीटर्स के अप्रोक्स। तो मैं आज आपको जो है आपका बाइंग डिसीजन जो है वो इजी कर दूंगा और मैं बताऊंगा कि आपको ये टियागो लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए इन कंपैरिजन टू सेंट्रो सीएनजी और वैगनआर सीएनजी। तो मैं जो भी इसके बारे में पॉजिटिव या नेगेटिव जो भी बातें बताऊंगा, मैं ये मन में रख के बताऊंगा, ये दिमाग में रखूँगा कि ये एक हैचबैक है और ये प्रीमियम हैचबैक भी नहीं है। तो इसके प्राइसेस वगैरह को मैं माइंड में रख के उसी हिसाब से इसको कंपेयर करके बताऊंगा दूसरी कार्स के मुकाबले, और क्या चीज़ मुझे इसमें अच्छी लगी और क्या चीज़ इसमें गलत लगी, वो दोनों चीज़ें मैं इसमें बताऊंगा। तो फिर चलिए मैं एक बार गाड़ी में बैठ जाता हूँ और फिर गाड़ी में बैठ के जो है आपको बताता हूँ इसके बारे में। वो जैसा कि आप देख भी सकते हैं कि ये चल चुकी है 2698 किलोमीटर। सो गाइज, वीडियो को शुरू करने से पहले और इसकी प्रोज और कॉन्स को बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इससे पहले मैंने नई वाली सेंट्रो को चलाया है लगभग 3 साल, और 3 साल में मैंने उसको 60,000 किलोमीटर चला दिया था। वो पेट्रोल और सीएनजी दोनों पे उसको मैंने चलाया था। तो वो भी मैं बताऊंगा कि उसमें क्या चीज़ अच्छी नहीं थी जिसके कंपैरिजन में ये कार अच्छी है, या क्या चीज़ उसमें अच्छी थी जिसके कंपैरिजन में ये कार अच्छी नहीं है। और मैंने वैगनआर सीएनजी को भी काफ़ी चलाया है अपने फ्रेंड्स की कार को, तो मैं उसके बारे में बताऊंगा कि टाटा टियागो क्या बेटर लेके आती है वैगनआर सीएनजी के कंपैरिजन में या सेंट्रो के कंपैरिजन में, और आपको ये कार लेनी चाहिए या नहीं लेनी। इस कार को लेने के टाइम पे मेरे मन में 2-3 पॉइंट थे कि एक तो कार का जो है फ्यूल इकोनॉमी अच्छा हो, लो मेंटेनेंस हो और बिल्ड क्वालिटी अच्छी हो। जो मेरी इस बार नंबर 1 प्रायोरिटी थी कि बिल्ड क्वालिटी कार की अच्छी होनी चाहिए। तो प्रोज की मैं अगर बात करूं तो एक तो सबसे अच्छी चीज क्या है कि इस कार का म्यूजिक सिस्टम बहुत अच्छा है। इसमें हारमन का सिस्टम लगा हुआ है 4 स्पीकर्स के साथ। ये मेरे टियागो का एक्सटी मॉडल है और इसकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है, मतलब काफी अच्छी है। बाहर से तो मुझे नहीं लगता है कि बाहर से इतना अच्छा म्यूजिक सिस्टम लग पाएगा अगर हम आफ्टर मार्केट की बात करें तो। और सेकंड चीज जो है इसके अंदर ये अच्छी है कि भले ही इसका 3 सिलेंडर का इंजन हो, लेकिन ये अच्छी पावर देता है। और अगर आप हाईवे वगैरह पे चलेंगे तो आपको ये चीज फील भी होगी। आप इसे कॉन्फिडेंटली 100 से ऊपर क्रूज कर सकते हैं, जो कि मुझे नहीं लगता कि आप वैगनआर वगैरह में कर सकते हैं। मैंने वैगनआर को चलाया है तो वैगनआर में इतना कॉन्फिडेंस नहीं आता चलाते हुए, और ना ही सेंट्रो में आता है। सेंट्रो को तो मैं बहुत ही कम चलाता था, 100 तक तो मैं उसको कभी मुश्किल से ही लेके गया हूँगा, क्योंकि वो 80-90 के ऊपर फिर उसमें मजा आना बंद हो जाता था चलाते हुए। तो इसका जो स्टीयरिंग रेस्पॉन्स और स्टेबिलिटी है वो बहुत अच्छी है। बिल्ड क्वालिटी इसकी अच्छी है ही, वो आप लोगों को पता भी है कि बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। चलते टाइम बिल्कुल सॉलिड फील होता है इसको चलाते हुए, और इसमें स्पेस भी काफी है अच्छा, और इसका लुक्स भी अच्छा है। ये भी इसकी अच्छी चीजों में ही मैं गिनूंगा, लुक्स भी इसका अच्छा है। फ्यूल इकोनॉमी भी इसकी अच्छी है। जो अगर इसकी हम पावर को और इसकी जो है बॉडी वेट को कंपेयर करें तो इसकी फ्यूल इकोनॉमी काफी अच्छी है। इसकी फ्यूल इकोनॉमी अच्छी होने का रीजन ये भी है कि ये एक 3 सिलेंडर इंजन है, और मैं इस चीज को लास्ट में कवर करूंगा कि 3 सिलेंडर और 4 सिलेंडर का ये सीन असल में है क्या। क्योंकि मुझे भी जब मैं इस गाड़ी को ले रहा था तो मेरे मन में भी ये डाउट था, क्योंकि मार्केट में काफी लोग बोलते हैं कि 3 सिलेंडर में वाइब्रेशन है, इंजन में साउंड आती है और जो है इतना स्मूथ नहीं है, ये सब है। तो मैं वीडियो के लास्ट में ना इस चीज को भी जरूर कवर करूंगा कि आपको जो है इसे 3 सिलेंडर से कोई प्रॉब्लम होगी या नहीं होगी। और अगर मैं इसकी प्रोज की बात करूं तो एक ये प्रोज है इसमें कि भाई इस बजट के अंदर जो है ना आपको जो इंजन इसका रेस्पॉन्स दे रहा है या जो पावर आपको इसमें फील होगी चलाते हुए, वो मुझे नहीं लगता किसी और कार में होगी। ये पावर जो है ना, ये स्विफ्ट और बेलेनो के टक्कर की पावर है इसके अंदर, तो बहुत अच्छा है। अगर इस रेट में आप पावर वगैरह को देखोगे तो टाटा ने सारे पॉइंट्स इसके अंदर कवर करके दिए हैं, और इसमें एक एडिशनल चीज ये भी दे दी हमें कि सेफ्टी बहुत अच्छी है। और अगर मैं इसके म्यूजिक सिस्टम की बात करूं तो इसका म्यूजिक सिस्टम भी बहुत अच्छा है, लेकिन म्यूजिक सिस्टम के साथ में कॉन्स भी आती है जो मैं आपको अभी बताऊंगा। इसका इंटीरियर वगैरह भी अच्छा है, सीट कंफर्ट भी अच्छा है, चीजें, ये सब चीजें इसमें अच्छी हैं। और मैं अब आपको बताता हूँ कि इसमें खराब क्या है, जो कि मुझे बहुत खराब लगा इसके अंदर। सबसे पहली बात तो ये कि जैसे मैंने आपको बताया कि इसके म्यूजिक प्लेयर की साउंड बहुत अच्छी है, लेकिन साउंड अच्छी तो है, लेकिन इस वाली खिड़की के अंदर जो है जब इसमें बेस आता है तो उसके अंदर भी साउंड आती है, थोड़ी झन झन की। हो सकता है कि इसको लूज करा हो या जो भी है। टाटा की ना मुझे फिट एंड फिनिश से बहुत शिकायत है, और इसमें से जो है ना साउंड जाने का नाम ही नहीं लेती है, कहीं से ना कहीं से कुछ ना कुछ साउंड इसमें आती रहती है। और जब इसको मैंने परचेज किया था तो उसके बाद में ना इसमें से साउंड आ रही थी, यहाँ से, इसमें से अंदर से साउंड आ रही थी। फिर उन्होंने क्या करा, इसको खोला और इसके अंदर फोम भर दी, और फॉर्म भरने के बाद एक हद तक इसकी साउंड जो है कम हो गई, लेकिन फिर भी जो है उतनी मतलब है नहीं कि बिल्कुल ही खत्म हो गई हो। कभी कभी इधर से भी आवाज आती है। और मैं एक चीज आपको इसमें और दिखाता हूँ कि ये जो इसमें गैप छोड़ दिया, गैप है देखो इसके अंदर ना, ये इसको पूरा बिल्कुल
जो है ना ये फिट एंड फिनिश अच्छी नहीं है। और एक चीज़ मैं और आपको दिखाता हूँ, यहाँ से आपको दिखेगा, ये देखो, ये मैंने उनको दिखाया भी था टाटा के एजेंसी शोरूम पे, सर्विस सेंटर पे, तो उनके पास ना इसका कोई सॉल्यूशन नहीं था। वो कह रहे थे कि इसको हम ठीक कर देंगे, ये फंसा हुआ नहीं है, लेकिन फंसने के बाद भी ये ऐसे ही था। तो ये मुझे इसमें ना कमी लगी इसकी, क्या इसमें थोड़ा सा रैटलिंग नॉइज वगैरह है, इंजन में वाइब्रेशंस वगैरह हैं लेकिन उतने ज़्यादा नहीं है। अब मैं अगर आपको बताऊं इसमें प्रॉब्लम कहाँ होती है, जब मैं इसको 80 से ऊपर चलाता हूं तो मुझे म्यूजिक सिस्टम चलाना ही पड़ेगा, क्योंकि उस टाइम पे मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा साउंड होने लगती है इंजन में ना, पर इतनी भी नहीं है, कभी कभी लगता है बहुत ज़्यादा है, कभी कभी नहीं लगता है। तो उस टाइम पे अगर आप म्यूजिक सिस्टम चलाओगे और फिर म्यूजिक सिस्टम में आपको जो जब इसकी बेस धम धम करेगी तो फिर इसकी खिड़की में से आवाज़ आएगी हल्की हल्की झन झन की साथ में, तो फिर वो मज़ा ख़राब हो जाता है। तो यही इसके अंदर प्रॉब्लम है कि थोड़ी सी अंदर से जो है फिट एंड फिनिश में इन्होंने टाटा ने कमी छोड़ दी है, जो कि बिल्कुल नहीं छोड़नी चाहिए थी, क्योंकि इस कार में ना ऐसे काम छोड़े इन्होंने जैसे कि किसी ने कार को असेंबल करा हो, इस तरीके से इसमें जो कमियां छोड़ी हैं, क्योंकि ये चीज़ें बिल्कुल भी छोड़ने वाली थी नहीं। और इसको मैं अगर कंपेयर करूँ हुंडई वगैरह से, तो हुंडई में आपको ये चीज़ कभी भी प्रॉब्लम नहीं मिलेगी, और जो है उसके अंदर फिट एंड फिनिश का तो इश्यू कभी आता ही नहीं। 3 सिलेंडर इंजन है तो माइलेज भी अच्छा है, और अभी इसकी पहली सर्विस नहीं हुई है, तो हो सकता है कि माइलेज इसका सर्विस होने के बाद और बढ़े। लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि हाईवे पे इसका माइलेज जो है सीएनजी में 28-29 का आराम से दे देती है, लोकल में इसका माइलेज जो है गिर जाता है, लोकल में ये वही 24-25 तक आ जाती है, और पेट्रोल में भी इसका माइलेज जो है आप मान के चलो कि 18 से 20-22 तक का, 20 तक का माइलेज आप मानो, 22 का तो ये खैर नहीं देगी, 18 से 20 का ये माइलेज आराम से देती है अगर आप इसको प्यार से चलाओगे तो। बाकी सीएनजी में आप इसको जैसे मन करे वैसे चलाओ, हाईवे पे ये आपको जो है 28+ का देगी, और लोकल में ये आपको जो है 23+ का देगी, आप इसको किसी भी कंडीशन में चलाओ। खैर ये फिट एंड फिनिश और ये जो रैटलिंग नॉइज है ये मैनेजेबल है, फिट एंड फिनिश में इतना भी इश्यू नहीं है, ठीक है, इसको मैनेज कर लेंगे क्योंकि बाकी चीज़ें अच्छी हैं। और अगर साउंड की मैं बात करूं तो साउंड भी कहीं ना कहीं तक जो है मैं अगर उनको भी बोलूँगा एजेंसी पे जाके तो वो ठीक कर देंगे। इसमें कुछ थोड़ी सी खिड़की को ना टाइट वगैरह करने की जरूरत है, या कुछ उसमें फंसा देंगे वो ठीक हो जाएगा, और मैनेजेबल है। तो ओवरऑल मैं यही कहूँगा कि कार अच्छी है, और इस प्राइस पॉइंट में एकदम बढ़िया कार है। अगर कोई भी लेने का सोच रहा है, तो अब अगर कोई वैगनार लेने की सोच रहा है, मैं भी वैगनार लेने की सोच रहा था पहले, तो वैगनार से अगर हम इसको कंपेयर करें तो वैगनार जब जाती है ना 80-90 से ऊपर, तो उसमें ना बॉडी रोल बहुत ज़्यादा है, आप उसको जो है ना कॉन्फिडेंटली नहीं चला पाओगे। एक तो उसका 3 सिलेंडर इंजन है, खैर इसमें भी 3 सिलेंडर है, लेकिन उसका 1000 सीसी का इंजन है, इसका 1200 सीसी का इंजन है, इसकी जो पावर है वो ज़्यादा है उससे। और अगर हम सेंट्रो से कंपेयर करें तो सेंट्रो का 4 सिलेंडर इंजन है, और पावर भी उसमें ठीक ठाक ही है, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है कि जब हम हाईवे पे चलते हैं तो हम हाईवे पे नॉर्मली कार को चलाते हैं 90-100 से ऊपर भी चलाते हैं आराम से, लेकिन आप सेंट्रो को जब चलाओगे ना तो आपको कॉन्फिडेंस फील नहीं होगा, आप उसको चलाओगे ही नहीं 80-90 से ऊपर, तो फर्क ही नहीं पड़ता कि वो 4 सिलेंडर है 3 सिलेंडर है, क्योंकि आपका राइडिंग एक्सपीरियंस तो खराब हो गया, ड्राइविंग एक्सपीरियंस। तो उस मामले में टियागो बेटर है, क्योंकि इसमें जो है आपको पावर भी मिलती है, और ये जो है 100-120 पे चिपक के चलती है रोड से, आपको पूरा कॉन्फिडेंस रहेगा और आपको मजा आएगा इसको चलाते हुए। तो उस मामले में ये बढ़िया है, और उनसे एक लेवल ऊपर की मैं कार इसको मानता हूँ, क्योंकि मैंने सेंट्रो को 3 साल चलाया तो मुझे पता है इंटीरियर उसका अच्छा था, इंजन में कोई साउंड नहीं थी, कुछ नहीं थी, लेकिन जब वो भी 80-90 से ऊपर जाती तो साउंड उसमें भी आनी शुरू हो जाती थी। तो ये तो कार एक स्पीड के ऊपर जो है, एक आरपीएम के ऊपर उसमें थोड़ी बहुत साउंड अंदर आनी लगती ही है। वैसे कभी कभी इसमें भी ऐसा नहीं है कि 3 सिलेंडर इंजन है तो वाइब्रेशन करेगा ही करेगा या साउंड करेगा ही करेगा, कभी कभी ऐसा होता है कि कार मेरी स्टार्ट होती है और मुझे पता ही नहीं चलता है। तो यही चीज़ थी 3 सिलेंडर और 4 सिलेंडर से अगर आप कंपेयर कर रहे हैं, तो आप इस चीज़ को सोच के बिल्कुल भी मत घबराना कि ये 3 सिलेंडर इंजन है और इसमें कोई प्रॉब्लम होगी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा बहुत है, आपको थोड़ा बहुत स्टार्ट करते हुए इसमें फील होगा कि इसमें थोड़ा सा वाइब्रेशन आ रहा है, गियर पे वाइब्रेशन आ रहा है, ये थोड़ा बहुत गियर पे आपको वाइब्रेशन फील होगा, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता इतना ज़्यादा, वो मैनेजेबल है। ओवरऑल कार अच्छी है, सेफ्टी अच्छी है इसकी, और वैसे भी चलाते हुए इसकी रोड पे ग्रिप अच्छी है, तो आपको चलाने में से खूब मजा आएगा। और मैं भी जो है इसको चला रहा हूँ, और इवन अभी इसको 1 महीना पूरा हुआ भी नहीं है, मैंने इसको लगभग 2700 किलोमीटर कंप्लीट कर लिए हैं, और अभी मैं जाऊँगा 1-2 दिन में टाटा के सर्विस सेंटर पे, तो मैं पूरा जो है उनसे पता करूँगा, और ये कोशिश करूँगा कि इसमें जो भी रैटलिंग वगैरह की नॉइज़ आ रही है ये सारा सोल्यूशन हो जाए। और टाटा के सर्विस सेंटर भी अच्छे हैं गाइस। तो आप मेरे चैनल को अगर हो सके तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, अगर जो भी आपकी क्वेरी है तो मैं उस पर आंसर ज़रूर दूंगा। तो आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। थैंक यू गाइस।